हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय किचन। आज मैं आपके साथ स्पेगेटी विद स्पिनच कैप्सिकम एंड गार्लिक इसकी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इसके लिए हम एक पैन में खूब सारा पानी लेंगे और नमक डालेंगे और उस गर्म पानी के अंदर हम अपने पास्ता को डालेंगे। मार्केट में अलग अलग टाइप्स के पास्ताज अवेलेबल हैं, अलग अलग शेप और अलग अलग उनके इंग्रेडिएंट्स, कोई मैदे से बनता है, कोई सूजी से और कोई आटे से। और उन सब को हमें बनाने का तरीका जो उनके पैकेट के पीछे इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए होते हैं उनको फॉलो करके बनाना चाहिए, क्योंकि हर एक पास्ते को कुक होने का अपना अलग ही टाइम रहता है। आज हम यूज़ कर रहे हैं होल व्हीट स्पेगेटी पास्ता। इसको बनाने के लिए आपको इसको, अगर आपके पैन में ये नहीं आ रहा, आपका बर्तन छोटा है, तो आपको इसको तोड़ने की ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपने पैन में ऐसे ही स्ट्रेट सीधा खड़ा कर देंगे तो ये अपने आप जैसे जैसे कुक होता जाएगा और ये नीचे से सॉफ्ट होने के बाद नीचे आता जाएगा और आपका पूरा जो पास्ता है वो पानी के अंदर डिप होके कुक हो जाएगा। जब हमारा पास्ता कुक हो जाएगा हम इसको ड्रेन कर लेंगे और ऊपर से फिर इसकी फर्दर कुकिंग रोकने के लिए ठंडा पानी डालेंगे और उसको हम साइड में रख देंगे। अब हम एक पैन लेंगे। पैन में हम चाहे तो ऑलिव ऑयल या बटर या रिफाइंड ऑयल, आप कोई भी यूज़ करना चाहते हैं वो लेंगे और उसके अंदर एक बड़ा चम्मच चॉप्ड किया हुआ गार्लिक डालेंगे और उसको हम थोड़ा सा भूनेंगे। इसको भूनने के बाद आप मार्केट में कोई भी वेजिटेबल्स अवेलेबल हैं, जैसे बेबी कॉर्न, बेल पेपर, स्पिनच, मशरूम्स, आप कुछ भी डालना चाहें वो अपनी पसंद से आप इसके अंदर डाल सकते हैं। हम इसके अंदर लेंगे 4-5 बेबी कॉर्न और उसको भी पहले भूनेंगे। अब हम 1 कप पालक, जो हमने पहले से ही धोकर रखी हुई है, वो लेंगे और उसको जब तक कि वो पक नहीं जाती तब तक कुक करेंगे। और फिर हम इसके अंदर डालेंगे रेड, येलो, ग्रीन कैप्सिकम और इनको हम 1 मिनट तक भूनेंगे। इनको ज़्यादा नहीं भूनेंगे क्योंकि इसका जो क्रंची फ्लेवर आता है वो ही बहुत टेस्टी लगता है। अब हम इसके अंदर ऑरिगेनो मिक्स डालेंगे, थोड़ा सा ब्लैक पेपर और सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट। सॉल्ट हम इसके अंदर कम डालेंगे क्योंकि हम बटर यूज़ कर रहे हैं तो उसके अंदर भी पहले से सॉल्ट डला हुआ है। इसके अंदर अपना बॉइल्ड पास्ता डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे एंड इट्स रेडी टू सर्व नाउ।